वेलकम बैक गाइस टू आवर यूट्यूब चैनल। पता है मेरे को बहुत टाइम हो गया वीडियो नहीं डाले, कुछ अलग ही उसमें चल रहा था मैं। पर अब से शायद रेगुलर वीडियोस आएंगी अगर जो हमारे एडिटर साहब हमको साथ सहकार देंगे तो अब हम लाइव स्ट्रीम शुरू करने वाले हैं। इसके लिए अब पीसी बिल्ड हम खुद करेंगे। पीसी बिल्ड यहाँ पे जो भी कंपोनेंट्स हैं उनकी लिंक सभी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। हम देखिए कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं INT स्पोर्ट्स का i3111, मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं एसओ का B450M HDV, इसमें NVMe पे आता है। और रैम के लिए यूज़ करने के XPG की 2 DDR4 मेमोरी 8GB की, और एक SSD यूज़ कर रहा है 256 GB कॉन्सिस्टेंट की, और एक C8 की बारकूडा हार्ड ड्राइव और प्रोसेसर। ये है चीज़।